क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम चीखते हैं तो हमारी आंखें अपने आप क्यों बंद हो जाती है? और क्या होगा अगर हम अपने आँखों को ज़बरदस्ती खुला रख के चीखें तो? ये जानने के लिए वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। तो हमारी आंखें अपने आप क्यों बंद हो जाती है जब हम चीखते हैं? एक्सपर्ट्स तो एकदम एग्जैक्ट रीज़न नहीं दे पाए हैं, पर कुछ लोगों का ये मानना है कि हमारी आंखें इसलिए बंद हो जाते हैं क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स, जर्म्स और जो भी निकलता है हमारे चीख से वो हमारे आँखों में न जाए, इसलिए हमारे आंखें अपने आप ही बंद हो जाते हैं। एक चीख की एवरेज स्पीड लगभग 100 किलोमीटर पर आवर हो सकता है। अब हम हमारे दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं, जो कि है क्या होगा अगर हम ज़बरदस्ती हमारे आँखों को खुला रख के चीखें तो? आपने अपने किसी फ्रेंड या किसी और को ये कहते हुए तो ज़रूर सुना होगा कि चीखते वक्त अपने आँखों को खुला नहीं रखना चाहिए, वरना आँखें बाहर आ जाएंगी। लकीली ऐसा कुछ नहीं होता है। आँखें बाहर आना, जिसको साइंटिफिक भाषा में ग्लोबलाइजेशन कहते हैं, वो एकदम इम्पॉसिबल है, क्योंकि आपके जो आई मसल और आई सॉकेट होते हैं वो आपके आँखों को टाइटली होल्ड करके रखते हैं। पर आप ये कभी ट्राई मत करना, क्योंकि आपके आँखें तो बाहर नहीं आएंगी, पर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होगा। सो डोंट ट्राई दिस। तो ये वीडियो यही तक थी, और सब्सक्राइब करना मत भूलना, और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करना भी मत भूलना। लाइक करना तो एकदम मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।